पढ़ाई होता है सही से? पढ़ाई सही से नहीं ना होता है। ये स्थिति है। सरकार बोल रही है कि स्कूल पे, सरकारी स्कूल पे ध्यान दिया जाए, लेकिन स्कूल का मास्टर को कोई पता नहीं है कि मास्टर कहाँ है। और हमेशा इसी टाइम पे 9:30 बजे स्कूल खुलता है, 10 बजे मन करता है तो मास्टर लोग आते हैं, नहीं तो नहीं आते हैं। ईश्वरपुर पंचायत का जो हाल है, इसके देनदार कौन लोग हैं? जो यहाँ के राजनीतिकर्ता लोग हैं, इस टाइप के लोग हैं जो इस तरह का खोजबीन नहीं करते हैं। बहुत बुरा स्थिति है। लेकिन क्या है कि बस गरीबों के बच्चे अगर सरकारी स्कूल में आते हैं तो ये गरीब हैं, इनकी कोई व्यवस्था नहीं है। और यही मास्टर के बच्चे दिल्ली, बॉम्बे, गुजरात में पढ़ रहे हैं, तो ये गरीबों के साथ अन्याय किया जा रहा है, बहुत अन्याय हो रहा है। मैं इसीलिए आवाज़ उठाता हूँ ईश्वरपुर पंचायत से कि ये सब व्यवस्था जो है, स्कूल का व्यवस्था सही हो, और जो गरीब और कमज़ोर वर्ग के लोग हैं उनको सरकारी योजनाओं का लाभ मिले। यही मेरा हद तक प्रयास रहता है। बाकी राजनीति करने वाले राजनीति कर रहे हैं। देखिए, स्कूल पे आवाज़ भी बहुत बार उठा, और आवाज़ उठता है और उस पर एक कितना मुकदमा हो जाता है, केस करवा दिया जाता है। कुछ दिन पहले मेरे पर भी करवाया गया था। धमकी दी जाती है कि तुमको मरवा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, लेकिन उससे होने वाला कुछ नहीं है। आप आइए, सामने देखिए क्या स्थिति है। स्कूल, अभी स्कूल में पानी लगा था तो बहुत बुरा स्थिति है, बच्चे निकल भी नहीं सकते हैं। ये स्थिति है पानी का, कोई व्यवस्था नहीं है स्कूल में। जो कल है वो भी बस भगवान भरोसे चल रहा है, बाकी और कुछ नहीं। खिचड़ी मिलता है तुम लोग को समय पे? नहीं मिलता है, कुछ नहीं। देखिए, इन बच्चों के साथ जो भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, उनको तो शायद डीएम साहब अगर आप सुन रहे हो, प्लीज़ इस स्कूल पे विशेष ध्यान थोड़ा सा दिया जाए। ईश्वरपुर पंचायत का जो स्थिति है अभी, बहुत बुरा स्थिति है, और यही मेरा निवेदन है कि जल्द से जल्द इस पर कार्रवाई हो।